1 कप पानी, और 1 कप दूध लें। दो कप चाय के लिए 4 चम्मच चीनी, छोटा टीस्पून। इतना पीस अदरक का, अदरक को इसमें काली मिर्च भी डाल दें। अदरक, और कुछ काली मिर्च के दाने, कुछ काली मिर्च के दाने। एक टीस्पून पत्ती। बॉयल आने के बाद, जब फिर बॉयल होने लगे उसके बाद फिर हाई फ्लेम से उसको स्टर करेंगे। जब ये व्हाइट मलाई ब्राउन हो जाए तब चाय पक देंगे। अगर गला खराब हो तो लौंग भी डाल सकते हैं। दो कप चाय में 4 लौंग। चाय फॉर कोल्ड एंड कफ तैयार है।